नमस्कार, भिवानी हलचल में आपका स्वागत है। भिवानी ज़िले में H3N2 वायरस की संभावना है, आशंका है, क्योंकि आजकल हर घर में खांसी जुकाम के रोगी पाए जाते हैं। क्या खांसी जुकाम वाला इस वायरस का शिकार होता है या रूटीन का खांसी जुकाम है? इसकी जानकारी लेने के लिए लोगों को, जनमानस को डॉक्टर रघुवीर सांडिल्य जी सिविल सर्जन हैं, ये क्या अपील करना चाहते हैं, हम आप लोगों को रूबरू कराएंगे। सर, स्वागत है। सबसे पहले ये H3N2 वायरस है, भिवानी में कोई आशंका है, कोई पेशेंट मिला है, नहीं मिला है, या खांसी जुकाम और ख़ासतौर पर फीवर के रोगी हर घर में कहीं ना कहीं पाए जाते हैं। क्या है, कैसे बचा जाए, और ये जो भ्रमित की सिचुएशन बनी हुई है उससे कैसे निकला जाए? आपने बड़ा ही अच्छा प्रश्न किया है कि मैं उसको पॉइंट वाइज एक-एक करके आपका उत्तर दूँगा ताकि लोगों को फ़ायदा हो। इसमें सबसे पहले ये है कि वायरल बुखार होता है, साधारण बुखार है, ये किसी को भी हो सकता है, ठीक है? जब हो जाता है खाँसी में इसमें जो सिम्पटम होते हैं, गला ख़राब होता है, बुखार आता है, बॉडी एक होता है, साँस लेने में दिक्कत हो सकती है। तो जो भी ऐसी तकलीफ़ हो, उसमें आपने नियर बाय जो हेल्थ फैसिलिटीज़ है, वहाँ जा कर के जाँच करवाएँ। 70-80% वो 3 या 4 दिन में ठीक हो जाता है। जो पेशेंट हैं, एक्सट्रीम एज के हैं, 5 साल से नीचे हैं या 65 साल से ज़्यादा हैं, या फिर जिसको कोमॉर्बिडिटी है, डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, हार्ट का मरीज़ है, कैंसर का मरीज़ है, उनको हमें तुरंत ही डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। हमारे जो सिविल हॉस्पिटल में इसके सैंपल लिए जाते हैं। हर एक फैसिलिटी में फ्लू कॉर्नर बनाए गए हैं और सिविल अस्पताल में 9 नंबर वार्ड में आइसोलेशन वार्ड भी बनाया गया है। अभी तक हम 150 से लेकर 200 सैंपल लेते हैं। अभी तक हमारे पास जो भिवानी में है, सिर्फ 3 ही मरीज़ पॉजिटिव आए हैं, वो हेल्दी है, रिकवर हो गए हैं। अभी तक हमारे इसमें जो स्वाइन फ्लू की जो इन्फ्लुएंजा से ख़ास करके उससे कोई डेथ नहीं हुई है। ये जो वेरिएंट हैं इन्फ्लुएंजा के H1N1 है, H2N3 है, H3N2 है, ये एक अलग-अलग वेरिएंट होता है। ये साधारण कॉमन खाँसी जुकाम ही है, लेकिन खाँसी जुकाम साधारण होते हुए भी जिस आदमी की इम्यूनिटी कम हो, तो उसके लिए हमें सावधानी बरतनी चाहिए, पैनिक ना रहे। हम इसको जैसे कि कोविड में भी हम जो सावधानी बरतते थे, ऐसी सावधानी हम इसमें भी बरतें कि जब भी ये खाँसी जुकाम बुखार हो, अपने आप को अलग रखें, खाँसते टाइम में कपड़ा लगा के रखें और हम बार-बार हाथ धोएँ, प्रोटीन डाइट का सेवन करें, फ्रूट ज़्यादा लें। जब भी अगर 3-4 दिन में जिसकी इम्यूनिटी ठीक है, नहीं होता तो अब डॉक्टर से सलाह लें ताकि उसको दवाई भी दी जा सके। एक घर में किसी का भी हो जाता है सर, वो लगभग सभी परिवार के सदस्य चपेट में आ जाते हैं। वो इसलिए होते हैं क्योंकि वो सावधानी नहीं बरतता, ना खाँसते टाइम में कपड़ा लगाता है और ना ही वो बार-बार हैंड वॉश करता है। तो इसलिए सावधानी बरतें, कफ एटिकेट्स का ध्यान रखें। जब भी अगर मान लो कुछ हो जाता है, वो अपने सैंपलिंग करवाएँ और सैंपलिंग में जैसे डॉक्टर सलाह दें, वैसे अनुसार आप इलाज लें। स्वास्थ्य विभाग इस वायरस को लेकर के अलर्ट है सर। बिल्कुल अलर्ट है और सभी डॉक्टरों को बता दिया गया है हर एक फैसिलिटी से फ्लू कॉर्नर बनाएं, इसके सैंपल लें। सैंपल की रिपोर्ट जैसे ही होती है हम उनको मीडिया के द्वारा, बुलेटिन के द्वारा और उनका जो मोबाइल होता है उसके द्वारा हम मैसेज कर देते हैं। कोई ऐसी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आने वाले जो टाइम समय में जो गर्मी का स्टार्ट होगा, इसमें हम आपको बताएंगे कि बाहर जो निकले ज़्यादा गर्मी हो तो अपने शरीर को ढक कर रखें, पानी का ज़्यादा सेवन करें और जो एक्सट्रीम गर्मी होती है 11 से लेके 3 बजे तक, उस समय घर से बाहर ना निकलें, जब ज़रूरत हो तभी जाएँ। शुक्रिया सर। आगे